एंसीड्रिल DX, ये 100 ml की बोतल में आता है। ये एबॉट कंपनी की है। इसमें कंपोजिशन डेक्सामेथासोन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनामिन मैलिएट कफ सिरप है। इसमें जो है डेक्सामेथासोन, हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg है एंड CPM क्लोरफेनामिन मैलिएट 2 mg है। इसका मेनली यूज़ ड्राई कफ में किया जाता है। इसका एडल्ट डोज जो है दो ढक्कन सुबह, 2 ढक्कन शाम, 10 ml का इसमें जो ढक्कन लगा हुआ है, 2 ढक्कन सुबह 2 ढक्कन शाम है। और पीडियाट्रिक डोज जो है 5 ml सुबह 5 ml शाम देना है।